हेलो, वेलकम बैक टू चैनल गाइस। तो आज हम अपने बेबी पैरट को हैंड फीडिंग करवा रहे थे। देखिए खाने में कितना नाटक करता है। इसको एक एक दाना करके खिलाना पड़ता है, नहीं तो ये वापस उसको बाहर फेंक देता है। बहुत बदमाश होते जा रहा है। दिन ब दिन इसकी शरारतें बढ़ती ही आ रही है, चाहे वो खाने के मामले में हो, खेलने के मामले में हो। जो आजकल तो ये काटना भी सीख चुकी है। स्पेशली जब मैं इनको दिन में बोलने की ट्रेनिंग देता हूँ तो उस टाइम पे तो ये केज के पीछे या पिलो के नीचे जाकर छुप जाती है। अगर इनका मूड ना हो तो, अगर मूड हो तो ये फिर आपकी बातों को दोहराना स्टार्ट करती हैं। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच।